everyone. Today I am going to present my video lecture on Nogal duct delivery system topic on the transdermal duct delivery system. So now we are going to start this topic. So this video I am going to cover the following content, such as introduction, advantage, disadvantage of TDDS systems, comparison between IV, oral and transdermal duct delivery system, anatomy and physiology of skin, permeation of drug molecules via the skin, and further factor affecting the permeation through the skin. So, firstly start with the transdermal duct delivery system. Actually, transdermal duct delivery system jo hai, wo hamara novel duct delivery system ka hi part hai. So, why we are going towards the transdermal duct delivery system? Because in every traditional delivery system, there is few drawbacks such as ki hum drug ke side effect ko eliminate nahi kar sakte, sometime doses form proper, control release manner mein drug release provide nahi kara pata. So, to overcome that type of problem, we are going towards the novel duct delivery system. So, in this transdermal duct delivery system is also the part of novel duct delivery system. Where we going to apply our duct delivery system topically in the form of patches to deliver the drug into the systemic circulation for the predetermined and controlled rate release manner. So, for transdermal delivery ke liye jo hum delivery system use karte hain, usse hum bolte hain patch. Patch kya hota hai? Just like adhesive patch hota hai, aapne kabhi Hansaplast dekha hoga. To just like that patch hota hai jisme ek adhesive material add up hota hai jo hamare delivery system ko skin se long time ke liye adhere karke rakhta hai aur further drug release hoke hamare blood circulation mein jati hai aur long time ke liye available hoti hai. But इनके बहुत सारे एडवांटेज हैं ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम के, बट स्टिल मार्केट में हम देखेंगे तो स्मॉल नंबर ऑफ ड्रग प्रोडक्ट्स ही अवेलेबल हैं. अगर हम लिटरेचर सर्वे देखें तो लास्ट 22 इयर्स में अभी तक ओनली 35 ट्रांसडर्मल पैचेस प्रोडक्ट आए हैं जिनमें 13 मॉलिक्यूल्स को एनकैप्सुलेट किया गया. बेसिक प्रॉब्लम क्या है इनके साथ कि ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम में लिमिट्स हो जाती है जस्ट बिकॉज ऑफ ड्रग की फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज़ के कारण, जैसे मॉलिकुलर साइज, पोलैरिटी, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़, एंड समटाइम्स ड्रग कॉसेस द डर्मल इरिटेशन एंड इनसफिशिएंट वायबिलिटी ऑफ ड्रग मे वर्क एज अ लिमिटिंग फैक्टर फॉर दिस टाइप ऑफ डिलीवरी सिस्टम. नाउ कम टूवर्ड्स दी एडवांटेज पार्ट ऑफ ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम. तो ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम का सबसे बड़ा एडवांटेज है कि इट अवॉइड्स फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म. क्योंकि ओरल में जब हम ड्रग डिलीवरी सिस्टम को देते हैं तो ड्रग हमारे जीआई ट्रैक्ट से होकर जाती है और उसका हेपेटिक फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होता है. इसमें ऐसा नहीं होता कि क्योंकि डायरेक्टली हमारी जो ड्रग है स्किन सरफेस से डायरेक्टली सिस्टेमिक सर्कुलेशन में जाती है. देन दिस टाइप ऑफ डिलीवरी सिस्टम प्रोवाइड द कॉन्स्टेंट ब्लड लेवल ऑफ ड्रग फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम as well as decrease the dose required for administration, decrease the side effect associated with the drug, and also decrease the gastrointestinal side effect of drug which are associated with the oral administration. And this type of delivery system easy to discontinuous. अगर आपको कोई toxic effect दिख रहा है तो उस case में हम easily हमारे transdermal patch को remove out करके हमारे delivery system को हटा सकते हैं. Further patient की better compliance. अगर आप IV route से किसी drug को देते हो तो आपको एक trained person चाहिए, वो needle syringe लगाएगा person को, तब जाके आपकी drug delivered होगी. लेकिन transdermal के case में क्या है, पेशेंट सेल्फ एप्लीकेशन कर सकता है और डायरेक्टली हमारे डिलीवरी सिस्टम को अप्लाई कर सकता है. फिर इनका एडवांटेज अनकॉन्शियस पेशेंट में भी है कि पेशेंट हमारा बंदा कोमा की स्टेज में भी है तो भी हम उसे इस टाइप के डिलीवरी सिस्टम से डिलीवरी प्रोवाइड करा सकते हैं. फिर फर्दर अगर हमारे ट्रांसडर्मल डिलीवरी सिस्टम में ड्रग की प्रॉपर्टीज़ मैच नहीं खाती तो उस केस में हम फर्दर उसकी प्रॉपर्टीज़ को मॉडिफाई करने के लिए और हमारे डिलीवरी सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए उसमें फर्दर इन्हेंसर्स वगैरह यूज़ करके हम इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं. फर्दर लार्ज एरिया ऑफ एप्लीकेशन मिलता है हमें स्किन के केस में. अगर हम वहीं बात करेंगे बक्कल ड्रग डिलीवरी सिस्टम और नेजल ड्रग डिलीवरी सिस्टम की, वहाँ पे हमारे पास लेस सरफेस एरिया होता है, लेकिन स्किन जो कि आपकी बॉडी का लार्जेस्ट पास है तो वहाँ पे हमें लार्जर सरफेस एरिया मिलता है एप्लीकेशन के लिए, जिसके कारण ड्रग का फर्दर एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो जाता है. फर्दर कुछ डिसएडवांटेज भी हैं ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम के. जैसे सबसे बड़ा फैक्टर क्या है, फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ परमिएट
एंड ड्रग. ड्रग क्या होता है, समटाइम्स हमारी ड्रग की मॉलिकुलर साइज है, पोलैरिटी है, ये फैक्टर हमारे ड्रग के एडमिनिस्ट्रेशन को लिमिट कर देती हैं बाय द स्ट्रेटम कॉर्नियम. क्योंकि स्ट्रेटम कॉर्नियम सबसे मेजर बैरियर है, क्योंकि ये एक हॉर्नी लेयर है केराटिनाइज सेल की बनी होती है, जो एक वाटर इम्परमेबल मेम्ब्रेन की तरह वर्क करती है. फर्दर हम ट्रांसरेनल डिलीवरी सिस्टम में लार्ज अमाउंट ऑफ डोज को नहीं दे सकते. लेस देन 5 mg पर डे का डोज प्रिफर किया जाता है, एंड मोर देन 10 to 25 mg पर डे से ज़्यादा हम डोज अगर देंगे तो डिलीवरी डिफ़िकल्ट हो जाती है. फर्दर समटाइम्स ड्रग कॉज दी लोकल इरीटेशन, तो जो ड्रग लोकल इरीटेशन कॉज करती है तो उसको भी फर्दर हम इस टाइप के डिलीवरी सिस्टम में नहीं दे सकते. फिर फर्दर जो बैरियर प्रॉपर्टी होती है वो स्किन की, हमारी वन साइड टू अनदर साइड एंड पर्सन टू पर्सन विथ एज वेरी करती रहती हैं, तो हमेशा इक्विवेलेंट इफेक्ट हर एज पर्सन में नहीं मिलता. फर्दर स्किन परमेबिलिटी, पुअर स्किन परमेबिलिटी जो होती है वो फर्दर लिमिट कर देती है हमारी ड्रग की डिलीवरी को. तो फ्रॉम दिस टाइप ऑफ डिलीवरी सिस्टम अगर हमें चाहिए कि हमारी ड्रग प्रॉपर मैनर में डिलीवर्ड हो, तो हमें सम फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टी ऑफ ड्रग रिक्वायर्ड है. जैसे कि इस डिलीवरी सिस्टम से हम फर्दर हाई अमाउंट ऑफ डोज लेवल अटेन नहीं कर सकते, जस्ट बिकॉज डोज हमारा लिमिटेड है, हम डोज की लिमिट अमाउंट यूज़ कर सकते हैं. फर्दर लार्ज मॉलिक्यूलर साइज है अगर ड्रग का, तो फर्दर वो हमारी स्ट्रेटम कॉर्नियम को परमिएट नहीं करेगा और फर्दर हमारा ड्रग का एब्जॉर्प्शन लिमिट हो जाएगा. फिर अगर हम चाहें कि हमारा ड्रग डिलीवरी पल्सेटाइल मैनर में हो, ऑन ऑफ मैनर में हो, तो वो भी हम इस टाइप के डिलीवरी सिस्टम से गेन नहीं कर सकते. एंड फर्दर आयनिक टाइप ऑफ ड्रग कैन नॉट बी डिलीवर्ड बाय दिस टाइप ऑफ रूट. फिर कंपैरिजन पार्ट पे आएं, तो हमारा जो ट्रांसरेनल ड्रग डिलीवरी सिस्टम है वो बहुत सारे एडवांटेज प्रोवाइड कराता है ओवर द इंटरवीनस रूट और ओरल रूट. फॉर एग्जाम्पल हिपेटिक फर्स्ट पास पोर्टेबोलिज्म, जो कि ओरल में आपके ओरल में आप हिपेटिक फर्स्ट मेटाबोलिज्म को अवॉइड नहीं कर सकते, लेकिन आईवी में और टीडीडीएस में कर सकते हैं. वहीं कॉन्स्टेंट ड्रग लेवल भी आपको टीडीडीएस से मिलता है, आईवी से मिलता है, लेकिन ओरल से नहीं मिलता. सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन आप आईवी में नहीं कर सकते, लेकिन ओरल और टीडीडीएस में कर सकते हैं. एंड टर्मिनेशन ऑफ थेरेपी इफ टॉक्सिक इफेक्ट अकर, तो आप ओरल में और टीडीडीएस में कर सकते हो, आईवी में नहीं कर सकते. तो आप अगर देखोगे तो हर पैरामीटर में ट्रांसडर्मल डिलीवरी सिस्टम बेटर वर्क करता है. फर्दर नाउ कम टू एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पार्ट. तो अगर हम स्किन की एनाटॉमी देखें तो हमारी स्किन मेनली 3 parts की बनी होती है, एपिडर्मिस, डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस. एपिडर्मिस में हम फर्दर देखें तो सबसे अपर मोस्ट जो लेयर होती है वो होती है हमारी स्ट्रेटम कॉर्नियम. फिर फर्दर जो हमारा स्किन है, अगर आप स्किन की एनाटॉमी फिजियोलॉजी देखोगे तो हमारा स्किन बिगेस्ट सिंगल ऑर्गन है बॉडी का, जो अदर मस्कुलर लाइनिंग्स के साथ, जैसे कि रेस्पिरेटरी, डाइजेस्टिव, यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट, इन सब के साथ मिलके बॉडी के इंटरनल बॉडी स्ट्रक्चर को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से सेपरेट करने का वर्क करती है. एंड फर्दर स्किन एज अ सिलेक्टिव परमिएशन बैरियर वर्क करती है, तो आपके को डिफरेंट एनवायरमेंटल फैक्टर से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने का काम भी करती है. अगर ऑन एवरेज 70 kg हेल्दी पर्सन की बॉडी में अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट अबाउट 2 m² का एरिया स्किन कवर करती है, जो कि हमारे टोटल बॉडी वेट का 4.5 to 5 kg वेट होता है, अप्रॉक्स 16% ऑफ टोटल बॉडी वेट. एंड ईच सेंटीमीटर स्किन एरिया में हमारे 10 हेयर फॉलिकल्स, 12 नर्व्स, 15 सीबेशियस ग्लैंड, 10 स्वीट ग्लैंड एंड 3 ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं. जो थिकनेस होती है हमारी स्किन सरफेस की वो वेरी करती रहती है. सबसे कम थिकनेस होती है हमारे आईलेट्स एरिया में 0.5 mm, और सबसे ज़्यादा होती है 4 mm हमारे स्किन के जो हमारा हिल्स रीजन होता है उसमें. फर्दर जो स्किन में स्किन में 3 main layers होती है, पहली एपिडर्मिस. एपिडर्मिस में भी फर्दर 5 parts होते हैं, स्ट्रेटम कॉर्नियम, स्ट्रेटम ल्यूसीडम, स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम, स्ट्रेटम स्पाइनोसम एंड स्ट्रेटम वेसिली. एंड फर्दर डर्मिस एंड सबकुटेनियस लेयर. तो अगर हम एपिडर्मिस को देखेंगे तो हमारी एपिडर्मिस की अपर मोस्ट लेयर होती है स्ट्रेटम कॉर्नियम, देन स्ट्रेटम ल्यूसीडम, देन ग्रैनुलोसम, स्पाइनोसम और लास्टली वेसिली. तो जो स्ट्रेटम कॉर्नियम होती है ये नॉन वायबल सेल्स होती है,
हाईली क्रेटिनाइज्ड हॉर्नी लेयर होती है और यहाँ पे जो सेल होती है फ्लैटेंड सेल होती है 10 to 25 लेयर्स की बनी होती है। यहाँ की सारी सेल्स नॉन वाइबल होती हैं, उसके बाद की जो लेयर्स होती हैं उनको वाइबल एपिडर्मिस में इंक्लूड किया जाता है। तो एपिडर्मिस में सबसे पहले आता है हमारा स्ट्रेटम कॉर्निया जो कि 10 to 25 लेयर्स का बना होता है। इसमें डेड क्रेटिनाइज सेल्स प्रेजेंट होती हैं और ये वाटर रिपेलेंट लेयर की तरह वर्क करती है। सेकेंड लेयर होती है हमारी स्ट्रेटम ल्यूसिडम जो कि एक क्लियर लेयर है और इसमें डेड सेल्स जो होती हैं एपिडर्मिस की प्रेजेंट होती हैं, ट्रांसल्यूसेंट अपेरेंस होता है इनका। एंड देन हमारी स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम लेयर होती है, इसका नाम ग्रैनुलोसम इसलिए है क्योंकि इसकी जो सेल्स होती हैं उनमें ग्रैनुल्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम क्रेटिनोहाइलिन बोलते हैं और इसमें 3 to 5 लेयर्स प्रेजेंट होती हैं। इस लेयर में जो ग्रैनुल्स होते हैं वो आपके लिपिड रिच सिक्रीशन सिक्रीट करते हैं जो कि एक वाटर रिपेलेंट की तरह वर्क करता है। देन स्ट्रेटम स्पाइनोसम ये 8 to 11 लेयर्स का बना होता है और ये क्लोजली अरेंज स्पाइन टाइप की सेल्स होती है इसलिए इसका नाम स्ट्रेटम स्पाइनोसम है। देन स्ट्रेटम बेसिली ये इनर मोस्ट लेयर होती है जो बेसमेंट मेम्ब्रेन से अटैच होती है और इसकी सेल्स जो होती है डिवाइडिंग नेचर की होती है, इनमें माइटोसिस होता है एंड यही सेल्स होती हैं, यही लेयर होती है जिसमें रिन्यूअल का काम होता है। जब हमारी ऊपर की स्ट्रेटम कॉर्नियम की सेल डाइड होती जाती है तो नीचे से हमारी वेसिली जो स्ट्रेटम वेसिली है वहाँ पर सेल्स बनती हैं और फर्दर सेल्स को रिप्लेस करके उनका प्लेस लेती जाती है। देन डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस, डर्मिस में हमारे स्ट्रॉन्ग कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होते हैं, कोलेजन एंड इलास्टिक फाइबर्स जिनमें स्ट्रेच और रिकॉइलिंग की एबिलिटी होती है एंड फर्दर ब्लड वेसल्स, नर्व्स, ग्लैंड्स, हेयर फॉलिकल्स का ओपनिंग भी इसी रीजन में होता है। तो ये आपको मैकेनिकल शॉक से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराती है क्योंकि इसमें इलास्टिक और कोलेजन फाइबर प्रेजेंट होते हैं। फर्दर हाइपोडर्मिस जिसको हम सबकुटेनियस लेयर भी बोलते हैं, इसमें लूज कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होते हैं अलॉन्ग विद एडिपोज टिश्यू जो कि आपकी फैट सेल्स हैं। ये आपके बॉडी को इंसुलेशन प्रोवाइड कराती हैं हीट गेन और हीट लॉस से एंड फर्दर दिस लेयर डीपर होती है, थिकर होती है एज कम्पेयर टू एपिडर्मिस। देन फर्दर स्किन अपेंडेजेस, स्किन अपेंडेजेस की मीन्स स्किन सरफेस पे हमारे जो अदर ओपनिंग प्रेजेंट होती हैं जैसे स्वेट ग्लैंड ओपनिंग, सुबेशियस ग्लैंड ओपनिंग, हेयर फॉलिकल्स ओपनिंग, तो उनको हम स्किन अपेंडेजेस बोलते हैं। तो इसमें भी फर्दर हमारे स्वेट ग्लैंड्स में 2 टाइप ऑफ ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है, एक्राइन और एपोक्राइन एंड हेयर फॉलिकल्स जो होते हैं वो ऑलमोस्ट थ्रू आउट द स्किन आपके प्रेजेंट होते हैं एक्सेप्ट फ्यू रीजन्स जैसे कि लिप्स, पाम्स, सोल्स एंड सर्टेन सेक्स ऑर्गन्स। एंड समटाइम्स क्या होता है हमारे हेयर फॉलिकल सिवेसियस ग्लैंड्स की जो ओपनिंग होती है वहीं पे ओपन होते हैं, तो अगर हेयर फॉलिकल से आपकी ड्रग की डिलीवरी होती है तो उसको हम डर्मो एपिथेलियल जंक्शन से हमारी डिलीवरी होती है एंड फर्दर उसको ट्रांस एपेंडिजियल पाथवे बोलते हैं। नेक्स्ट कम टू द फंक्शन पार्ट, तो हमारी स्किन के वेरियस फंक्शन है। फर्स्ट फंक्शन इज प्रोटेक्शन, तो हमारी जो स्किन होती है वो आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराती है नंबर ऑफ फैक्टर्स के लिए। फर्स्ट फंक्शन इज माइक्रोबियल बैरियर, तो हमारी स्किन सरफेस पे जो ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं वो सम टाइप ऑफ सिक्रीशन करती हैं जिनमें एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी होती है जिससे आपको माइक्रोब से प्रोटेक्शन मिलता है। फर्दर जो आपकी स्ट्रेटम कॉर्नियम होती है वो एक केमिकल बैरियर की तरह वर्क करती है, टॉक्सिन और ड्रग को का इजीली परमिएशन को इनहिबिट करती है। फर्दर यूवी रेज वगैरह और जो बॉडी के लिए हार्मफुल रेज होती हैं उनको ये प्रिवेंट करती हैं। फर्दर हीट के लॉस और हीट के गेन को मेंटेन करती हैं एंड इलेक्ट्रिकल शॉक वगैरह से भी हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराती हैं। डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस मिलके हमें मैकेनिकल शॉक वगैरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। रिफ्लेक्स एक्शन, इनकेस कभी हमें कोई इंजरी होती है या कभी कुछ सेंसेशन फील होता है तो हमारी बॉडी के में जो स्किन सरफेस पे रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं उनमें रिफ्लेक्स एक्शन होता है जिससे आपकी नर्व्स को तुरंत के तुरंत स्टिमुलस दिखता है कि हाँ यहाँ पे हमें कुछ सेंसेशन फील हुआ है जिसके कारण आपको पेन वगैरह और सम टाइम्स ऑफ फीलिंग का रिफ्लेक्स एक्शन मिलता है। रेगुलेशन ऑफ बॉडी टेम्परेचर, इसका काम आपके डर्मिस में जो ब्लड सर्कुलेशन सेल्स प्रेजेंट होती हैं वो करती हैं। फर्दर विटामिन डी की सिंथेसिस, जो आपकी स्किन बॉडी में डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल वगैरह प्रेजेंट होते हैं वो यूवी रेज की प्रेजेंट में विटामिन डी की सिंथेसिस का काम स्किन सरफेस पे ही होता है। फर्दर स्किन सरफेस आपके ड्रग्स के एब्जॉर्प्शन और परमिएट्स के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है एंड फर्दर टॉक्सिन और अदर सब्सटेंस के सिक्रीशन में भी हेल्प करती है।
फर्दर परमिएशन, ड्रग मॉलिक्यूल्स का परमिएशन कैसे होता है स्किन सरफेस से, तो सबसे पहले परमिएशन 5 स्टेप में होता है। सबसे पहले हमारे ड्रग डिलीवरी सिस्टम से रिलीज आउट होके बाहर आती है एंड व्हीकल में उसका रिलीज होता है। वहाँ से फर्दर ड्रग अकॉर्डिंग टू देयर केमिकल नेचर अपन अपना पाथवे चूज करती है कि वो इंट्रासेलुलर और इंट्रासेलुलर पाथवे चूज करेगी या ट्रांस एपेंडेजियल पाथवे चूज करेगी। यहाँ पे ड्रग की फर्दर पार्टीशनिंग होती है, पार्टीशनिंग के बाद फर्दर ड्रग का डिफ्यूज़न होता है, डिफ्यूज़न के बाद ड्रग हमारी फर्दर अदर लेयर्स में परमिएट होती है एंड लास्टली जो हमारी ब्लड सर्कुलेशन में कैपिलरीज माइक्रो कैपिलरीज प्रेजेंट है वो हमारे ड्रग को सिस्टेमिक सर्कुलेशन के टूवर्ड्स ले जाती हैं। तो इसके लिए हमारी जो ड्रग है हमारे मेनली टू पाथवेज को फॉलो करती है एंड फर्दर वी गोइंग टू सी द प्रिंसिपल इन्वॉल्व फॉर ड्रग परमिएशन। तो अगर आप बे ऑफ ड्रग परमिएशन देखोगे तो ये हमारी स्किन सरफेस है जिसमें आपको डर्मिस, एपिडर्मिस और सबकुटेनियस लेयर दिख रही होगी। तो एपिडर्मिस लेयर पे आपको दिख रहे होंगे इंट्रासेलुलर रूट। इंट्रासेलुलर मीन्स आपकी जो ड्रग है जब सेल्स से होके जाए तो उसे इंट्रासेलुलर रूट बोलते हैं, जब दो सेल्स के बीच में से होके ड्रग जाएगी तो उसको बोलेंगे इंटरसेलुलर। और ट्रांस एपिडर्मिस मीन्स जब आपकी ड्रग स्वेट ग्लैंड, सेबेशियस ग्लैंड और हेयर फॉलिकल से होती हुई डायरेक्टली एपिडर्मिस एरिया में पास ऑन हो जाएगी तो उसको बोलेंगे हम ट्रांस एपेंडिजियल पाथवे। नाउ इंट्रासेलुलर रूट क्या होता है, इंट्रासेलुलर रूट को हम ट्रांससेलुलर रूट भी बोलते हैं। तो इसमें ड्रग का और मॉलिक्यूल्स का जो ट्रांसपोर्ट है अक्रॉस द एपिथेलियल सेलुलर मेम्ब्रेन होता है और इसमें जो आपकी ड्रग है उसका पैसिव ट्रांसपोर्ट होता है स्मॉल मॉलिक्यूल्स का, एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है आयनिक और पोलर कंपाउंड्स का एंड फर्दर एंडोसाइटोसिस और ट्रांससाइटोसिस के थ्रू मैक्रो मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट होता है। इंटरसेलुलर इसको पैरासेलुलर रूट भी बोलते हैं। ये होता है आपकी टू सेल्स के बिटवीन का जो एरिया होता है उसको आप इंट्रासेलुलर स्पेस होते हैं और यहाँ से अगर आपकी ड्रग की डिलीवरी होती है तो उसको पैरासेलुलर या इंट्रासेलुलर पाथवे बोलते हैं। तो यहाँ पे आपके टाइट जंक्शन, एक्वस चैनल्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं तो वहाँ से आपकी ड्रग डिलीवर्ड होती है। तो दिस पाथवे इज मेनली फॉलोड बाय द हाइड्रोफिलिक ड्रग एंड फर्दर लाइपोफिलिक ड्रग जो होती है वो हमारा स्ट्रेटम कॉर्नियम से इंट्रासेलुलर पाथवे को फॉलो करती है। थर्ड जो पाथवे जिसको हम बोलते हैं ट्रांस फॉलिकुलर रूट, इसको संट रूट भी बोलते हैं जस्ट बिकॉज अगर आपकी कोई ड्रग ट्रांस फॉलिकुलर रूट से होकर जाती है तो वो आपकी स्ट्रेटम कॉर्नियम को बाईपास कर जाती है इसलिए इसको संट रूट बोलते हैं। मीन्स स्ट्रेटम कॉर्नियम की बैरियर प्रॉपर्टी को ये सरकमवेंट कर जाती हैं। लेकिन ये हमारा ट्रांससेलुलर ज़्यादा इंपॉर्टेंस का नहीं है क्योंकि ये ओनली 0.1% एरिया को कवर करता है और ये मेनली सुटेबल होता है आपके हाइड्रोफिलिक ड्रग्स के लिए। फिर बे ऑफ ड्रग पेनिट्रेशन, तो बे ऑफ ड्रग पेनिट्रेशन में हमारे दो टाइप के पाथवे होते हैं, ट्रांस एपिडर्मल पाथवे एंड ट्रांस एपिडेंजियल पाथवे। तो ट्रांस एपिडर्मल पाथवे में भी फर्दर टू टाइप्स होते हैं हमारे, इंट्रा और इंट्रासेलुलर पाथवे। एंड ट्रांस एपिडेंजियल में जब आपकी ड्रग सेबेशियस यूनिट, एक्राइन ग्लैंड से होती हुई हेयर फॉलिकल और सेबेशियस ग्लैंड से होती हुई आपके डर्मिस में जाती है, डर्मिस से फर्दर ब्लड सेल्स उनको सिस्टेमिक सर्कुलेशन से ले जाती हैं। फर्दर प्रिंसिपल इन्वॉल्व, जो ड्रग परमिएशन हमारा स्किन सरफेस से होता है तो उसमें जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व होता है वो होता है आपका फिक्स का फर्स्ट लॉ। फिक्स का फर्स्ट लॉ कहता है कि किसी भी ड्रग मॉलिक्यूल्स का डिफ्यूजन अक्रॉस एनी बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन अकर इन अ कंडीशन व्हेन देयर इज द कंसंट्रेशन डिफरेंस। तो हमेशा ड्रग का डिफ्यूजन हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन होता है जब तक कि आपका एक इक्वेरियम इस्टेब्लिश नहीं हो पाता। तो फिक्स के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग ही ड्रग हमारी डिलीवरी सिस्टम से होती हुई स्किन सरफेस के टूवर्ड्स डिफ्यूजन की मैकेनिज्म के थ्रू आती है जब तक कि इक्वेरियम इस्टेब्लिश नहीं होता था। तो अकॉर्डिंग टू दिस लॉ डिफ्यूजन ऑफ मॉलिक्यूल अकर बाय द ग्रेडियंट फोर्स विच ड्राइवन बिटवीन द डिलीवरी सिस्टम एंड स्किन सरफेस। सो द रेट ऑफ ड्रग डिफ्यूजन dQ/dt इक्वल्स टू dKa C1 - C2/H। यहाँ पे जो आपका d है वो है डिफ्यूजन कॉफिशियंट ऑफ ड्रग, k जो है हमारा पार्टीशन कॉफिशियंट ऑफ ड्रग
एंड ए इज़ द सरफेस और एरिया ऑफ मेम्ब्रेन एंड एच इज़ द थिकनेस ऑफ द मेम्ब्रेन। तो अगर हमारा आपको दिख रहा होगा डी क्यू अपॉन डी टी इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डी के ए, तो अगर डिफ्यूजन कोफिशियंट सही है, पार्टीशन कोफिशियंट सही है एंड सरफेस एरिया हाई है तो उस केस में आपका रेट ऑफ डिफ्यूजन हाई होगा। वहीं पे अगर स्किन की थिकनेस ज़्यादा होगी मेम्ब्रेन की तो आपका डिफ्यूजन रेट डिक्रीज हो जाएगा। फर्दर सी वन माइनस सी टू ये एक ग्रेडियंट फोर्स है, ये हमेशा रिक्वायर्ड होता है डिफ्यूजन की मैकेनिज्म को फोर्स करने के लिए। फर्दर जो हमारा परमिएबिलिटी कोफिशिएंट है पी एस एस इक्वल्स टू होता है के एस इंटू डी एस एस अपॉन एच, तो परमिएबिलिटी कोफिशिएंट इज ऑल्सो प्रोपोर्शनल टू पार्टीशन कोफिशिएंट एंड अपेरेंट डिफ्यूजिबिलिटी एंड इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू थिकनेस ऑफ द स्किन टिश्यू। तो अगर हमारा पार्टीशन कोफिशिएंट और डिफ्यूजिबिलिटी ड्रग की सही रहेगी, सफिशिएंट मैनर में रहेगी, तो ड्रग का पार्टीशन कोफिशिएंट भी हाई होगा। फर्दर फ्लक्स जे एस एस इक्वल्स टू पी एस एस इंटू सी वी एच, यहाँ पे एस एस डिनोट करता है आपके स्टडी स्टेट कंडीशन में, जब आपका इक्वेरियम इस्टेब्लिश हो गया तो जे एस एस होता है पी एस एस इंटू सी वी एच। तो यहाँ पे पी एस एस है आपका परमिबिलिटी कोफिशिएंट। तो फर्दर अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला हमारा जो फ्लक्स है वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ड्रग के पार्टीशन कोफिशिएंट और अपेरेंट डिफ्यूजिबिलिटी के एंड फर्दर कंसंट्रेशन ऑफ ड्रग इंटू द वहीकल एंड दी फॉर्मुलेशन। नाउ कम टू द फैक्टर पार्ट। तो मेनली हमारे टू टाइप्स के फैक्टर होते हैं जो ड्रग के परमिएशन को थ्रू द स्किन सरफेस अफेक्ट करते हैं। इसमें टू टाइप ऑफ फैक्टर आते हैं, पहले होते हैं फिजियोकेमिकल फैक्टर जो सारे हमारे परमिएट मींस ड्रग से रिलेटेड होते हैं, एंड दूसरे वो होते हैं फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल फैक्टर्स जो आपकी स्किन सरफेस से रिलेटेड होते हैं। तो पहला पार्टीशन कोफिशिएंट, तो हमारी ड्रग किस टाइप का पाथवे चूज़ करेगी ये डिपेंड करता है उसके पार्टीशन कोफिशिएंट का। फॉर एग्जांपल अगर आपकी लाइपोफिलिक नेचर की है, उसकी लॉक के वैल्यू 1-3 के बीच है, तो हमारी ड्रग इंट्रासेलुलर रूट को फॉलो करेगी, और वहीं हमारी ड्रग का पार्टीशन कोफिशिएंट लॉक के वैल्यू <1 है तो हमारी ड्रग इंट्रासेलुलर पाथवे को फॉलो करेगी जो कि हाइड्रोफिलिक ड्रग्स के लिए होता है। फर्दर मॉलिकुलर साइज, जो हमारा परमिएशन होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है मॉलिकुलर साइज के। तो अकॉर्डिंग टू डाल्टन्स लॉ अगर आपकी ड्रग 500 डाल्टन के बिलो है तो ईजिली परमिएट होगी और उसके अबव जाएगी तो फर्दर उसके परमिएशन में प्रॉब्लम जाएगी। सॉलिबिलिटी, ड्रग की सुटेबल सॉलिबिलिटी होना चाहिए आपके सॉल्वेंट सिस्टम में, तभी आपकी ड्रग प्रॉपरली परमिएट हो पाएगी। मेल्टिंग पॉइंट, हमेशा ड्रग का <200°C के बिलो मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए एंड ड्रग्स शुड बी अवेलेबल इन दी फॉर्म ऑफ अनआयनाइज फॉर्म। अगर आयनाइजेशन हो जाएगा तो फर्दर हमारी ड्रग का परमिएशन जो होगा वो इनहिबिट हो जाएगा और ड्रग प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं होगी। देन कम टू द फिजियोलॉजिकल एंड पैथोलॉजिकल कंडीशन। तो फर्स्ट फैक्टर है हमारा रिजर्वायर इफेक्ट, जो हमारी आउटर मोस्ट लेयर होती है स्ट्रेटम कॉर्निया वो क्रेटिनाइज लेयर होती है, इसलिए कि हॉर्नी लेयर रिजर्वायर की तरह वर्क करती है। तो समटाइम्स जो इस लेयर में हमारे मॉलिक्यूल्स लेयर के लिपिड पार्टिकल्स होते हैं वो ड्रग मॉलिक्यूल्स के साथ इरिवर्सिबल बाइंडिंग कर लेते हैं, जिसके कारण ड्रग आपकी फर्दर आगे की लेयर्स में परमिएट नहीं हो पाती एंड दिस कंडीशन फर्दर लिमिट द परमिएशन ऑफ ड्रग मॉलिक्यूल्स। लिपिड फिल्म, जो हमारी हॉर्नी लेयर है वो एक लिपिड फिल्म की तरह वर्क करती है, वाटर रिपेलेंट की तरह वर्क करती है, तो स्किन सरफेस की मॉइस्चर को मेंटेन करने का काम करती है। अगर इस लेयर में हमारी डिफेक्ट आ जाएगा तो आपकी जो स्किन सरफेस है डीमॉइस्चराइज हो जाएगी, उस कंडीशन में फर्दर ड्रग का एब्जॉर्प्शन इनहिबिट हो जाता है। स्किन हाइड्रेशन, अगर हम स्किन हाइड्रेशन अप्रोचेस यूज़ करते हैं प्रायर टू ट्रांसडर्मल डिलीवरी सिस्टम एप्लीकेशन, अगर उसका हाइड्रेशन कर देते हैं तो हाइड्रेशन के कारण हमारे पोर एक्वस चैनल्स ओपन हो जाते हैं, जिसके कारण फर्दर ड्रग का एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो जाता है। स्किन टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो फर्दर ड्रग का परमिएशन भी इंक्रीज होता है। इफेक्ट ऑफ व्हीकल, अगर हम कुछ ऐसा व्हीकल यूज़ करते हैं जो फर्दर स्किन की लिपिड सरफेस में अल्ट्रेशन कर देता है और फर्दर ड्रग कैंडिडेट के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, तो हम इस टाइप के व्हीकल्स को यूज़ करके फर्दर ड्रग का परमिएशन इंक्रीज कर सकते हैं। पैथोलॉजिकल इंजरीज, अगर हमारे स्किन सरफेस पे इंजरीज प्रेजेंट है तो स्ट्रेटम कॉर्निया डिफेक्ट हो जाएगा, में डिफेक्ट आ जाएगा और डिफेक्ट के कारण फर्दर जो ड्रग का परमिएशन है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। स्किन बैरियर प्रॉपर्टीज इन नियोनेट्स एंड एज पीपल, तो जो
ओल्डर पीपल होते हैं उनकी स्किन में क्रेटिनाइजेशन ज़्यादा हो जाता है, इसलिए उनकी परमेबिलिटी डिक्रीज हो जाती है। वहीं पे हम यंग पीपल्स या नियोनेट्स की बात करेंगे तो उनकी स्किन में लेस क्रेटिनाइज सेल प्रेजेंट होती हैं और टॉक्सिन और ड्रग सब्सटेंसेस का एब्जॉर्प्शन हाई होता है। फर्दर रेसेस, डिफरेंट रेसेस के पीपल में जैसे कि वाइट और ब्लैक में अकॉर्डिंग टू रेस स्किन सरफेस की एनाटॉमी फिजियोलॉजी में डिफरेंस होता है। ब्लैक पीपल्स में जो सेल्स होती हैं बहुत डेंस होती हैं, उनके बीच में कोहेशन ज़्यादा होता है जिसके कारण फर्दर ड्रग का परमिएशन डिक्रीज होता है। वहीं वाइट पीपल्स जो होते हैं उनकी सेल्स में डिफरेंस ज़्यादा होता है, उनके बीच में एरिया ज़्यादा होता है, स्पेस ज़्यादा होता है, इसलिए ड्रग का परमिएशन ज़्यादा होता है। बॉडी साइड, हमारी बॉडी के डिफरेंट साइड्स में अगर आप देखेंगे तो सबकी थिकनेस अलग होती है जिसके कारण फर्दर ड्रग का परमिएशन हमारा जो है वेरी करता है। फॉर एग्जांपल आईलेट्स एरिया, यहाँ पे सबसे थिन स्किन एरिया होता है जिसके कारण यहाँ पे सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होगा। वहीं पे आप हिल रीजन की बात करेंगे तो यहाँ पे थिकनेस सबसे ज़्यादा होता है इसलिए यहाँ पे एब्जॉर्प्शन लेस होता है। फिर परमिएशन इन्हेंसर, परमिएशन इन्हेंसर वो सब्सटेंस होते हैं जिनको हम अपने डिलीवरी सिस्टम में इंक्लूड करके हमारे स्किन की लिपिड लेयर की प्रॉपर्टीज़ को अल्टर कर सकते हैं जिसके कारण फर्दर ड्रग कैंडिडेट का एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो जाता है। इसमें आते हैं जैसे DMSO, एजोन्स, टर्पीन्स, एल्कोहल्स, इथेनॉल्स वगैरह एक्सेट्रा। सो दीज आर द फैक्टर्स। नाउ वी हैव द क्विक रिविजन ऑफ द होल टॉपिक। सो इन दिस वीडियो वी कवर द फॉलोइंग टॉपिक: इंट्रोडक्शन, एडवांटेज डिसएडवांटेज, कंपेरिजन, एनाटॉमी फिजियोलॉजी ऑफ स्किन, परमिएशन ऑफ ड्रग मॉलिक्यूल्स थ्रू द स्किन एंड फैक्टर अफेक्टिंग। तो फर्स्टली हमने देखा था इंट्रोडक्शन पार्ट जिसमें मैंने बताया कि ट्रांसडर्मल डिलीवरी सिस्टम होता क्या है, प्रॉब्लम्स क्या है इसके साथ, फर्दर एडवांटेज पार्ट, डिसएडवांटेज पार्ट एंड द कंपेरिजन बिटवीन द IV ओरल एंड ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम। देन हमने एनाटॉमी फिजियोलॉजी पार्ट देखा था जिसमें मैंने आपको बताया कि थ्री मेन लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, एपिडर्मिस, डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस। इसमें भी फर्दर हमारा जो एपिडर्मिस होती है उसमें 5 लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, स्ट्रेटम कॉर्नियम, ल्यूसीडम, ग्रैनुलोसम, स्पाइनोसम एंड वेसिली, एंड फर्दर डर्मिस एंड सबकुटेनियस लेयर। तो हमारी फर्दर एपिडर्मिस जो 5 लेयर थी उसकी अपर मोस्ट लेयर थी स्ट्रेटम कॉर्नियम जो कि क्रिएटिनाइज डेड सेल्स की बनी होती है, उसके बाद होती है ल्यूसीडम लेयर जो कि क्लियर सेल्स की बनी होती है और इसमें क्रिएटिनोहाइलिन जो लिपिड होता है वो प्रेजेंट होता है। देन होती है ग्रैनुलोसम सेल्स जिसमें ग्रैन्यूल्स होते हैं सेल्स के अंदर जो कि लिपिड रिच सिक्रीशन सिक्रीट करती हैं। देन स्ट्रेटम स्पाइनोसम, ये स्पाइन सेल्स टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती हैं और इनमें लास्ट में आउटग्रोथ प्रेजेंट होती है इसलिए इनका नाम स्ट्रेटम स्पाइनोसम है। देन बेसिली सेल, इन सेल्स में माइटोसिस प्रेजेंट होती है तो ये सेल्स फर्दर माइटोसिस के थ्रू डिवाइड होके पॉलीफ्लेट होके जो डेड सेल होती है उनको रिप्लेस करती हैं और फर्दर उनका प्लेस लेती जाती हैं। तो फर्दर जो हमारी सेल्स हैं उसमें वाइबल सेल्स को मेंटेन करने का काम जो होता है वो स्ट्रेटम वेसिली का होता है। देन फर्दर हमने देखा था डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस, जो डर्मिस होती है उसमें आपके मेनली कोलेजन और इलास्टिक फाइबर्स अलॉन्ग विद ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं और ये आपको मैकेनिकल शॉक से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। देन हाइपोडर्मिस जो कि एक इंसुलेटर की तरह वर्क करता है जस्ट बिकॉज यहाँ पे फैट टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। एंड फर्दर स्किन एपिडेंजेस जिसमें आपके स्वेट ग्लैंड, सिवेशियस ग्लैंड और हेयर फॉलिकल्स प्रेजेंट होते हैं। देन वी कवर द फंक्शन पार्ट, फंक्शन में हमने देखे थे कि स्किन कौन कौन से फंक्शन प्रोवाइड कराता है लाइक प्रोटेक्शन, एब्जॉर्प्शन, सिक्रीशन, रेगुलेशन एंड फर्दर फॉर्मेशन ऑफ विटामिन डी। देन फर्दर परमिएशन कि कौन कौन से पाथवे से हमारी ड्रग परमिएट होती है, कौन से प्रिंसिपल से आपकी ड्रग का परमिएशन जो मैकेनिज्म है वो फॉलो होती है। देन लास्टली हमने फैक्टर पार्ट कवर किए थे। तो ये हमारा होल टॉपिक रिवाइज हो गया। थैंक यू।